इस वीडियो में मैं बताऊंगा आप अपनी वीडियो में फ़नी वॉइस कैसे लगाते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपने अपने प्ले स्टोर पर जाकर वीडियो शॉप के नाम से सर्च करना है। वहां आपको एक इस तरह की शक्ल पर ऐप दिख जाएगा वी वीडियो के पीछे। तो आपने इसको डाउनलोड करके ओपन करना है। आपने सिंपली एल्बम पे जाना है और वो रिकॉर्ड हुई मूवी आपने लेनी है जो आपने रिकॉर्ड की है फ़नी वॉइस लगाने के लिए। शुरू में आप अपना टाइटल दे सकते हैं। ये देखिए, इसको आप बड़ा भी कर सकते हैं और मुख्तलिफ लैंग्वेज में चेंज भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अब वॉइस की बात आ गई है तो म्यूज़िक ट्रैक साउंड्स, आपने साउंड्स पर जाना है और जस्ट इसके बाद आपने यहाँ से अब वॉइस ले सकते हैं। ये देखिए अब मैं यहाँ से ये वाला वॉइस लूँगा और यहाँ पर वीडियो पर एडजस्टमेंट कर दूँगा। ये देखिए अब मैं यहाँ पर दूसरा साउंड लगाऊंगा, ये गन्स वाला, ये रिलोड गन, और यहाँ से साउंड पर जाकर गन्स शूट गन। ये देखिए अब दोस्तों मैं आपको चला कर दिखाता हूँ। ये देखिए अभी आवाज़ आएगी। देखिए तो दोस्तों इस ऐप की मदद से आप साउंड ही नहीं और भी ट्रिक्स कर सकते हैं। जैसे आपने वीडियो को काट कर कोई दूसरी वीडियो पर ऐड करनी हो तो आप वो भी इस वीडियो में कर सकते हैं। अब साउंड को आप कॉपी भी कर सकते हैं, यहाँ से रोटेट भी कर सकते हैं, वीडियो को अपनी क्रॉप भी कर सकते हैं, वीडियो आप स्लो मोशन और स्पीड अप और रिवर्स भी कर सकते हैं। और ऐप के कई फ़ायदे हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको अगर पसंद आई